पूरे बिहार में बारिश हो, ज्यादा हो, गर्मी हो, लोग हजारों की संख्या में प्रशांत किशोर को सुनने नहीं आ रहे हैं, किसी नेता को सुनने नहीं आ रहे हैं। लोग ये सुनने आ रहे हैं कि आने वाले 3 महीने के बाद जो होने वाला चुनाव है उसमें वो कैसे अपने बच्चों का भविष्य सुधार सकते हैं, अपने बच्चों के लिए पढ़ाई रोजगार का जुगाड़ कैसे कर सकते हैं, ये कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं कि छठ के बाद बिहार का कोई भी युवा 10-12 हजार रुपए के लिए बाहर उसको पलायन नहीं करना पड़ेगा। वो लोग रास्ता सीखने आ रहे हैं और हम नेता हैं नहीं, हम यहाँ पर जामवंत की भूमिका में है और जनता है हनुमान। तो जनता को हम बता रहे हैं आपके हाथ में ही वो ताकत है जिससे आपके बच्चों को पढ़ाई और रोजगार हो जाएगा। जनता उसी को सुनने आई है। बरसाते में तो पूरा जीवन बीत रहा है, गर्मी में पूरा जीवन कट रहा है, लेकिन जनता को अगर ये रास्ता मिल जाए कि हम गरीबी से निकलेंगे कैसे, तो एक दिन बारिश में भीगना भी लोगों को स्वीकार है। इसीलिए बारिश में इतनी बड़ी संख्या में लोग टिके हुए हैं।